एक मैच स्टेडियम खेल लेते हैं चलो। पता नहीं इसमें कितनी पिंग आएगी, आई डोंट नो। गेम स्टार्ट कर रहा हूँ भाई, तुम लोग तो मार एकदम शोर मचा देते हो। अब गोलियां चलेंगी तो मेरी आवाज नहीं आएगी। बहुत बेहतरीन ऑडियो है इस गेम की। 你已进入一级战备状态， नहीं चीजू 加油，特种兵！ वाडू हैक मैंने एफपीपी तो नहीं लगाया था। पीपी कब सिलेक्ट कर लिया मैंने? M24 यहाँ रखी है साला, चीटिंग। भाई तुम बताओ ये चीटिंग है कि नहीं? 比赛开始， साला हमको तो वहाँ M24 नहीं देते हैं लोग। अबे इंग्लिश में बोला इसने रिलोडिंग। गेम स्टार्ट हो चुका है न्यूब्रो। 红队拿下首分。 होय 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 होय। अरे रिलोड कर ली गलती से। ये बेचारे बच्चे। 红队诞生了新的超神选手。 ये मेरा पीक नहीं कर रहा बाय द वे, मेरा पीक नहीं कर रहा बंदा, क्यों इसे? God-like गेम में गॉडल वालों का प्रमोशन का ही हो रहा है। अरे ये सब यार नूब है, एकदम नूब है। ये सब नूब है या फिर या तो बॉट है ये सब। भाई WWE खेल लो। गोलियां खत्म। यहाँ क्या रखा है जरा दिखाओ मुझे। अरे कुछ मिला था बढ़िया। ये क्या चीज है? ओह भाई साहब ये क्या है? रॉकेट लॉन्चर। भाई 红队 साहब 获得半程领先，红队选手疯狂得分。 रॉकेट लॉन्चर। फ्री गॉडल प्रमोशन लॉल। वाडू है कि क्या है? रुक जा बेटा, गोलियां तो लाने दो। ए गोलियां रिलोड कर, रिलोड कर जल्दी। अब जाके रिलोड 1 घंटे बाद। वैसे ये इतने नूब क्यों है बंदे? एक सेकंड यार। अच्छा ये क्या है? भाई ये गेम है या खेल है? तो ये होता है भाई। कस्टमाइजेशन के नाम पे क्या क्या है इसमें? 红队即将完胜比赛，红队选手疯狂得分。 अरे यार लेडीज लोग की आवाज कम करनी पड़ेगी, बहुत चिल्ला रही है।红队选手疯狂得分。比赛结束，红队获胜。 भाई साहब